नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर रितिका शर्मा और आप सबका वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जिन लोगों को सर्दी आते ही बहुत ज़बरदस्त खांसी हो जाती है और छाती में उनका कफ खड़ खड़ करके बज रहा है, लेकिन वो चाह के भी अपने कफ को बाहर नहीं थूक पा रहे हैं। ऐसे सिम्टम्स को कवर करने वाली बहुत ही बेहतरीन होम्योपैथिक दवा का नाम है एंटीमोनियम टार्ट। इस दवा के बहुत जल्दी रिजल्ट्स देखे गए हैं, खासकर ये सिम्टम मैच होने पर तो बहुत जल्दी असर दिखाती है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जिनको भी ऐसी खांसी हो ये वीडियो ज़रूर शेयर करें।